हेलो दोस्तों। आज मैं एक बहुत बड़ी समस्या के बारे में बात करने वाला हूँ, जो कि ये जूते, महंगे जूते यहाँ से फट जाते हैं काफ़ी थोड़े से समय ही बाद, चाहे वो कितनी भी अच्छी कंपनी के हो। मेरे संग तो ये काफ़ी हुआ है। तो इसका सोल्यूशन के बारे में आज हम बात करेंगे। तो मुझे बड़े ढूंढने पे मार्केट में कुछ इस तरीके का ग्लू मिला, जो कि ये तो अभी फिलहाल पेडलाइट कंपनी का है, लेकिन इसकी तरह बॉन्ड ग्रिप और भी तरीके के ग्लू आते हैं। लेकिन मैंने सारे ट्राई किए, ये मुझे थोड़ा सा अच्छा लगा। इससे अच्छा एक आता है पेडलाइट कंपनी का, वो भी शायद पेडलाइट का होता है, उसका नाम कुछ फेबी बॉन्ड करके है। तो ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बस ये मेरे पास बहुत दिन से था, लेकिन मुझे इसको यूज़ करना नहीं आता था। तो फिर मैंने काफ़ी ध्यान से इसको यहाँ पर पढ़ा, जो कि मेरी गलती है कि मैंने यहाँ पर गौर नहीं दिया और मैं इसको गलत तरीके से यूज़ करता आया था। जब मुझको इसके सही तरीके से यूज़ करने के बारे में पता चला, तो फिर मैंने अपना यूज़ किया। तो मुझे इसका रिव्यू काफ़ी अच्छा लगा, और मैं सोचता था कि जो यहाँ से शूज़ का ग्रिप निकल जाती है वो कभी शायद ना चिपक पाए, लेकिन ये काफ़ी दिन तक चल जाती है। हालांकि इनको 1-2 महीने बाद फिर से रिन्यू करना पड़ता है, हमें खुद लगाना पड़ता है। अगर आपने एक बार लगा दिया तो आपको दोबारा से लगाने के लिए कुछ इस तरीके का सैंड पेपर की ज़रूरत रहेगी। फिर उससे इसको स्क्रैप करके फिर दोबारा से लगा सकते हैं। फिर आपका 1-2 महीने तक शायद ये ना छूटे, अगर आप पानी वगैरह में ना जाते हो। यही मैंने कुछ दिन पहले इस स्नीकर पे भी यहाँ पर लगाया था। फोकस करता हूँ तो देखिए, यहाँ पर मैंने लगाया था। तो यहाँ पर मैंने कभी फेविक्विक लगा दिया था। ये जूता काफ़ी मेरा पुराना है। इसको मैं जो बैडमिंटन खेलने जाता हूँ फिर यूज़ करता हूँ। ये बैडमिंटन खेलने वाले हैं तो ये काफ़ी जल्दी ही बेकार हो जाते हैं, लेकिन मैंने इसको यहाँ पर यूज़ किया। मैं इसको काफ़ी दिन से यूज़ कर रहा हूँ। ये तो अभी खैर छोटा नहीं। और भी मेरे जूते हैं, जैसे कि ये जूता था। अगर आपको एडिडास का ये वाला जूता कहीं दिखता है तो आप मत लेना, इसका रिव्यू मैं आपको ले आऊँगा। लेकिन ये बहुत बेकार जूता है। इसका शुरू शुरू में लाते ही लाते इसकी ये पूरी नीचे की पैडिंग है वो उसकी निकल चुकी थी, लेकिन थैंक टू पेडलाइट इनके ग्लू से मैंने इसको चिपका लिया है और ये काफ़ी अच्छा चल रहा है। और फिर इसी तरह से मैं आपको दिखाऊंगा इसको यूज़ कैसे करते हैं। चलिए देख। तो इसको चिपकाने के लिए बहुत ही एक इजी प्रोसेस है। आपको कुछ नहीं करना है। जस्ट अगर आपके पास या फिर पेट्रोल हो या फिर किसी तरीके का अल्कोहल हो तो उससे इसको छुटा सकते हैं। अगर आपके पास वो भी नहीं है तो आपके पास इधर रेगमाल से इसको पहले इसका साफ करने के बाद इसके ग्लू को अप्लाई करना है और वेट करना है 10 to 15 मिनट। फिर उसके बाद इसको चिपका देना है। तो चलिए मैं स्क्रैप करता हूँ। आपको ये तरीके से इसको साफ कर लेना है। जितना अच्छे से साफ होगा उतने अच्छे से आपका ये अप्लाई होगा। तो देख सकते हैं मैंने काफी तरीके से इसको साफ कर लिया है। आपको भी ऐसे ही साफ कर लेना है इसको। अच्छे से साफ करने के बाद इसके दोनों ही सतह पे इसको अच्छे से लगा लेना है। अभी मैंने इसको अच्छे से लगा दिया है और हमें वेट करना है 10 to 15 मिनट, जिससे कि हम इसको अच्छे से लगा सकें। तो आप देख सकते हैं कि फिनिशिंग के साथ ये दोनों जगह पे मैंने चिपका दिया है। तो वीडियो बनाने के चक्कर में थोड़ा सा फिनिशिंग का ध्यान मैं नहीं रख पाया, लेकिन फिर भी ठीक है। ये मेरे रनिंग के जूते हैं तो इसमें ऐसा कोई फिनिशिंग इतना मैटर करेगी नहीं। तो इसी तरीके से आपको यूज़ करना है। और बात करें इसकी प्राइस की, तो ये 25 रुपये का कुछ 25 ml है शायद। ये 1 मिनट, ये है 25 रुपये में ये मुझे मिला था। ये 25 ml है। इसका एक छोटा भाई भी आता है जो कि 10 ml होता है, जो कि 15 रुपये में आता है। तो इसके 10 रुपये बढ़ाने पे इसमें दुगने से थोड़ा सा ज़्यादा मिल जाता है। तो ये वाला पैकेट लेने पे ज़्यादा बेनिफिट है। और काम खत्म हो जाने के बाद इसको जरूर से बंद करके रख दें ताकि ये सूखे ना, ताकि इसको आप दोबारा से अच्छे से यूज़ कर सकें। नहीं तो ये इसका जम जाता है, फिर हमें इसको खोलना पड़ता है। तो ठीक, इससे मैंने काफ़ी पैसे बचाए हैं। मैंने अपने काफ़ी महंगे महंगे स्नीकर्स को सेव किया है इसके द्वारा, और ये काफ़ी अच्छा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।